हेलो एवरीवन, आज हम इस वॉशिंग मशीन का अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। ये LG कंपनी से है और ये 6.2 kg फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं इसको कैसा है। हमारा इस वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक बटन को प्रेस कर दीजिए और आगे आने वाली वीडियो के अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब बटन के साथ इस बेल आइकन को दबा दीजिए। तो फाइनली मैं इसको ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। तो इसका बाहर का हम रैपर निकाल लिए हैं। अभी इसको अंदर से ओपन करके आपको दिखा रहे हैं। मैं आपको इसको पूरे तरह से निकाल के आपको दिखाता हूँ। तो निकालते हैं इसको। तो ये आप जो देख पा रहे हैं ये LG का वॉशिंग मशीन है। निकाल के दिखाता हूँ। तो ये सिल्वर और ब्लू कलर में है। यहाँ पे अगर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे हाई लो वीपर के लिए है। यहाँ पे वाटर लेवल के लिए आपको 6 ऑप्शन मिलता है और वॉशिंग के लिए कुछ ऑप्शन मिलता है। रिंस के लिए भी 1 2 3 ऑप्शन मिलता है और स्पिन के लिए भी। और यहाँ पे डिस्प्ले में आप बहुत सारे प्रोग्राम मिलता है वॉश करने के लिए, जैसे कि नॉर्मल मोड, जेंटल, देन क्विक वॉश, स्ट्रॉन्ग, नॉर्मल, एक्वा रिवर्स, फेवरेट एंड टॉप क्लीन। और इस पे प्ले और स्टार्ट एंड पॉज का ऑप्शन है और ये पावर बटन है। सो ये ओवरऑली देखने में ऐसा लगता है। और जैसे आप देख पा रहे होंगे ये एक स्मार्ट इन्वर्टर मोटर है। तो ये बहुत ही कम पावर कंजप्शन करता है। आप यकीन नहीं करेंगे, लेकिन ये सिर्फ 70 वॉट पावर कंजप्शन करता है। और इस पे आपको मोटर का 10 ईयर्स का वारंटी मिलता है और इस प्रोडक्ट पे आपको 2 ईयर्स का वारंटी मिलता है। और ओवरऑल ये पैकेज बहुत अच्छा है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि 70 वॉट के लिए ये बहुत अच्छा है। हम ज़्यादातर अपना वॉशिंग मशीन का बिल में बहुत ज़्यादा पैसे देते हैं। 70 वॉट मतलब हम 2 ट्यूबलाइट के बराबर के पैसे देते हैं। तो ये बहुत ही आपको पावर एफिशिएंट रहेगा और आपका वॉशिंग भी अच्छे से करेगा। और इस वॉशिंग मशीन में आपको रैट मेश मिलता है। तो आपका अगर घर पे कोई रैट है तो आपको इसकी कोई वायर कट करने की कोई इशू नहीं होगा। और यहाँ पे और एक फीचर है ऑटो रिस्टार्ट। अगर मान लीजिए आपका पावर चला जाता है तो ये ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगा। ये अभी अंदर से आपको ओपन करके दिखाता हूँ ये कैसा है। यहाँ पे और एक थर्मोकोल दिया गया है सेफ्टी के लिए। इसको मैं निकालता हूँ। तो ये रहा कुछ और सामान, जैसे कि ये रहा हमारा इनलेट और आउटलेट के लिए पाइप से। और ये शायद ये दिखाता हूँ मैं अंदर से आपको। यहाँ पे जो टब है ये प्लास्टिक का नहीं है, ये स्टील का है। तो ये अच्छा क्वालिटी का है और प्लास्टिक से ये स्टील बहुत ही अच्छा है। और ये टब 3 पंच पल्सेटर के टेक्नोलॉजी से काम करता है। तो आपको अच्छे से वॉशिंग करके देगा ये। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे हम अपना डिटर्जेंट डाल के यहाँ से आप अपना काम कर सकते हैं। और ये इनबिल्ट ड्रायर के साथ आता है। तो आपको कपड़े का तो पूरा सुखा के नहीं दे सकता, लेकिन आपको कम टाइम में सुखाने के लिए आपका इतना तो करके देगा आपको। तो
तो ये तो था ड्रम के बारे में। मैं अभी आपको इनलेट और आउटलेट के पाइप जो लगाने का दिखा देता हूँ। ये पीछे रहेगा। तो ये रहा जो ये है इनलेट पाइप के लिए, ओके। और आउटलेट के लिए ये नीचे दिया गया है, ये जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। ये रहा इनलेट का और नीचे है हमारा आउटलेट का। और ये रहा साइड में पावर केबल, और ये 220 वोल्टेज पे काम करेगा, 220 to 240 वोल्टेज पे, लेकिन पावर कंजप्शन आपका सिर्फ 70 वाट करेगा। ये ध्यान पे रखिए। और ये बहुत ही अच्छा रहेगा आपका घर के लिए, अच्छे से वॉश करके देगा। और सबसे बड़ी बात है पावर एफिशिएंट है। जैसे कि ये 6.2 kg का है, तो ये 3 to 4 मेंबर के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। तो आप इसको ले सकते हैं अगर आपका छोटा फैमिली है। तो मैंने इसको फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था और इसका रेगुलर प्राइस 15,999 है, लेकिन ऑफर के दौरान इस पर 500 रुपीज़ का ऑफ था, तो मुझे ये 15,499 पे पड़ा था। लेकिन एडिशनल 10% मुझे कैशबैक एक्सिस बैंक से मिला था, सॉरी कैशबैक नहीं, डिस्काउंट मिला था। तो ओवरऑल ये मुझे 13,949 गिरा था। तो इसी प्राइस पॉइंट में ये तो बहुत ही अच्छा है। जैसे कि आपको मैंने बताया था, आप ज़्यादा 1-2 हज़ार तो पे कर रहे हैं, लेकिन लाइफ टाइम के लिए आपका पावर कंजप्शन रहेगा, जो कि बहुत ही यूजफुल होने वाला है। आशा करता हूँ इस वीडियो को देख के आपको बहुत हेल्पफुल हुआ होगा। तो आप मेरे इस वीडियो को देखने के लिए आपका शुक्रिया। थैंक यू, बाय।